हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने टेक्नो पोवा 5 प्रो एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में अगर आप मोबाइल फ़ोन पे कॉल करते समय यानी कि कॉल पे जब भी बात करते हैं तो आवाज़ नहीं जाती है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है जब भी हम कॉल पे बात करते हैं तो आवाज़ नहीं जाती है, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना है क्या है। देखिए, सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन में जो फाइल का ऐप होता है, गूगल फाइल का ही ऐप ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे आपको नीचे आना है। इसमें आपको एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम वेब व्यू का। इसके ठीक सामने थ्री डॉट पे टैप करना है। इस पेज में आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है। अब आपको यहाँ पे है ना स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। इसमें आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। अब आपको बैक पेज पे जाना है, ठीक है ना। बैक पेज पे जाना है, यहाँ पर आपको इसके ठीक ऊपर ना एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन मिलता है। एंड्रॉइड सिस्टम के ठीक सामने भी आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। यहाँ पर आपको ऐप इन्फो का ये ऑप्शन दोबारा टैप करना है। इसमें आपको स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका एक कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। आपको है ना यहाँ पर एक काम करना है कि आपके अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट जरूर कर लेना है, ठीक है। अब दोस्तों, अगला काम ये करना है कि मोबाइल फ़ोन का जो नीचे की साइड में माइक्रोफोन होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण आवाज़ नहीं जाती है, ठीक है ना। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो फ़ोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सिस्टम अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अगला काम करना है क्या, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन दोबारा टैप करना है, इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन में जो कॉल के समय आवाज़ नहीं जाती है, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।